देश के अंदर सुरक्षा और प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था की बेहतर स्थिति के साथ ही एक बेहतर वातावरण बनाने का कार्य और समृद्धि के लक्ष्य को आगे बढ़ाने का भी कार्य हो रहा है। आज हम सब इसीलिए आपके पास आए हैं। एक तरफ जब देश अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा था, आजादी के अमृत महोत्सव के वर्ष पर भारत दुनिया की 5वीं बड़ी अर्थव्यवस्था बना था और 5वीं बड़ी अर्थव्यवस्था उस देश को पछाड़ करके बना था जिस ब्रिटेन ने लगभग 200 वर्षों तक भारत में शासन किया था। प्रधानमंत्री मोदी जी को तीसरे कार्यकाल में एक अवसर दीजिए, भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा और भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने का मतलब हर व्यक्ति की आय में बढ़ोतरी होना, हर एक के जीवन में खुशहाली आना। भारत दुनिया की एक ताकत बनेगा तो कोई भारत का दुश्मन भारत की तरफ टेढ़ी नजरों से देखने का दुस्साहस नहीं कर पाएगा और उसी नए भारत और विकसित भारत की परिकल्पना को साकार करने के लिए जन जन से एक आवाज आ रही है और वो आवाज है फिर एक बार मोदी सरकार। मोदी सरकार के लिए आप सभी लोग संकल्पित होकर के गांव-गांव घर-घर जाएंगे। आज यही आह्वान करने के लिए मैं आया हूं। जब घर-घर जाएंगे तो अब की बार 400 पार जरूर होगा। जाएंगे ना? सब लोग तैयार हैं? और इसीलिए मैं कहने के लिए आया हूं, आप जिसके बारे में सोचेंगे उससे ज्यादा डबल इंजन की सरकार आपको करके दिखा देगी। जो भी आवश्यकता होगी, बिजली की, पानी की, सड़क की, स्टेडियम की, स्कूल की, चीनी मिल की, स्वास्थ्य की, शिक्षा की, रोजगार की, देवरिया में भी निवेश हो रहे हैं। अभी ग्राउंड ब्रेकिंग में लगभग 1000 करोड़ रुपए का निवेश का प्रस्ताव तो अकेले देवरिया जिले के अंदर ग्राउंड ब्रेकिंग हुआ है। ये नए भारत का नया उत्तर प्रदेश है और नए उत्तर प्रदेश में नया देवरिया है। देवरा बाबा भी अब खुश हो रहे होंगे, आशीर्वाद बरसा रहे होंगे और हम लोगों ने तय किया देवरा बाबा के नाम पर मेडिकल कॉलेज बना है। अभी देवरा बाबा के आश्रम मईल में भी हम लोग वहां के सुंदरीकरण के बड़े कार्यक्रम को आगे बढ़ाने जा रहे हैं, क्योंकि ऋषि मुनियों ने, संतों के आशीर्वाद से ये व्यवस्था आगे बढ़ी है। विरासत का संरक्षण विषम परिस्थितियों में इन्होंने करके हम सबको एक नई प्रेरणा दी और आज उसी परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए हम सब आज यहां पर आए हैं।